क्या आपने कभी सोचा है हर दिन लाखों ट्रेनों को चलवाने वाली इंडियन रेलवे आखिर कितना कमाती है? चलिए जानते हैं। इंडियन रेलवे ने वित्तीय वर्ष 2023 से 24 में करीब 2.65 लाख करोड़ रुपए की कमाई की है। जी हाँ, पूरे देश की सबसे बड़ी सरकारी कंपनियों में से एक है। इसमें से सबसे ज्यादा कमाई आती है मालभारी से, लगभग 1.62 लाख करोड़ रुपए, जबकि पैसेंजर टिकट से करीब 65,000 करोड़ रुपए की कमाई हुई और बाकी की इनकम होती है प्लेटफॉर्म टिकट, पार्सल, विज्ञापन और रेलवे की लीजिंग सेवाओं से। अगर इसे डेली में तोड़े तो इंडियन रेलवे हर दिन 700 करोड़ रुपए से ज्यादा कमाती है। रेलवे हर साल इंफ्रास्ट्रक्चर, हाई स्पीड ट्रेन और नई तकनीकों पर भारी निवेश करती है, जिससे देश की अर्थव्यवस्था को बढ़ावा मिलता है। भारतीय रेलवे सिर्फ ट्रेनों की बात नहीं, ये भारत की अर्थव्यवस्था की रीढ़ है। ऐसे ही और अमेजिंग वीडियो के लिए फैक्ट वर्ल्ड को सब्सक्राइब करना ना भूले और लाइक भी।